नमस्कार मित्रों, मैं आपसे एक बात को लेकर बहुत खुश नहीं हूँ। वीडियो देख लेते हैं, पूरा लाइक करते नहीं। लाइक की संख्या कम है और प्रशंसा की संख्या ज़्यादा है, तो मैं कैसे मान लूँ कि आपको पसंद आया। कृपा करके यदि आपने अभी तक लाइक न किया हो तो कर दीजिए। धन्यवाद। आइए, आज मैं रहीम का एक ऐसा दोहा लेकर आया हूँ आपके सामने, जिसमें वो कह रहे हैं, अरे ये 7 चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें कोई छिपाना चाहे तो छिप नहीं सकती, दबाना चाहे तो दब नहीं सकती, घुमा फिरा करके सामने आ जाती हैं। 7 चीज़ें बताई रहीम ने। साथियों, रहीम का पूरा नाम अब्दुल रहीम खान खाना था। और मैं तो बड़े गर्व के साथ कहता हूँ, जो आज एक बात होती गंगा जमुना तहजीब की, उसका अगर किसी ने अक्षरशः पालन किया है तो कविवर रहीम ने किया है। रहीम के दोहे भारतीय संस्कृति पर, जीवन दर्शन पर, नित्य प्रति के उदाहरणों से भरे पड़े हैं। कृष्ण के अटूट भक्त थे रहीम। उनका कोई भी दोहा, और मजे की बात ये घरेलू उदाहरण, बड़े साधारण सी बातों को लेकर जो रहीम के दोहे आए सामने, वो एक तरह की सूक्तियाँ बन गईं, हमारे मंत्र बन गए, हमारे लिए आचार व्यवहार का एक साधन बन गए। आप देखते दोहा, कहते खैर खून खांसी खुशी। साथियों, ये दोहा छंद है, और दोहा छंद मैंने बहुत पहले बताया था आपको कि वह मात्रिक छंद होता है, इसमें मात्राएं गिनी जाती हैं। बताया था ना आपको, क्या पहले और तीसरे में 13-13 मात्राएं, पहले और तीसरे में 13-13 मात्राएं, और दूसरे और चौथे में 11-11 मात्राएं। यही तो समझाया था, जरा गिन लेते हैं, अपने आप पता चल जाएगा। खैर, खैर 3 हो गई, खून 3 हो गई, खैर खून खांसी 4 हो गई, 3 3 6 और 4 10, 1 11 और 2 13। लाइन सही। दूसरी लाइन देख लेते हैं। बैर बैर प्रीति मद पान 1 2 3 1 4 1 5 1 6 2 8 और 3 11 सही हो गई। आइए, रहीमन रहीमन दाबे ना दबें 2 1 3 2 5 2 7 2 9 1 10 1 11 1 12 और 1 13, ये भी सही हो गई। जानत सकल जहान, जानत 4 हो गई, सकल में 3 हो गई और जहान में 4 हो गई। इस प्रकार 11 मात्राओं का ये है छंद। जरा चीजें देखिए कौन कौन सी हैं। कहते हैं 7 चीजें कौन कौन सी। नंबर 1 खैर। खैर माने होता है कत्था, ध्यान रखिएगा। खैर माने कत्था। खैर के बाद खून, रक्त जानते हैं, खांसी खुशी, बैर प्रीति मदपान। कत्था, खून, खांसी। खांसी में मैं समझता हूँ रक्त, खून को जानते हैं आप, कहीं खून निकल आवे या किसी का खून हो जाए, जिसे मर्डर कहते हो। और कभी कभी दांत से खून आ गया, नाक से खून आ गया, चक्कू लग गई, हाथ से खून आ गया, सुई चुभ गई, खून आ गया। खैर खून। और खैर माने कत्था, पान में खाया जाता ना, जो लोग खाते हैं देखा होगा। खैर खून खांसी खुशी प्रसन्नता, बैर दुश्मनी, और प्रीति प्रेम, और मद पान नशा। कई चीजें होंगी देखो, 1 2 3 4 5 6 7। कहते हैं ये 7 चीजें रहीमन दाबे ना दबें। कवियों, एक बात ध्यान रखो मित्रों, बहुत लोग रहीम दास लिख देते हैं। रहीम दास नहीं थे। हमारे दास ब्रदर्स हैं 3 बढ़िया, कबीर दास, सूरदास, तुलसीदास। लेकिन रहीम को कभी दास मत कहिएगा। जो लिखते हैं गलत लिखते हैं, आप न लिखें। अब देखिए आप, खैर कत्था। अरे भैया, पान खाया, कपड़े में गिर गया, बच्चों से अक्सर गिर जाता है, खाते खाते लाल टपक पड़ी और दाग लग गया। अलग देखने से पता लग जाता है कत्थे का दाग है। दाग वो छोटे नहीं छूटता। अरे दांत लोगों खराब हो जाते हैं। हमारे पिताजी पान खाया करते थे,
सुबह कम से कम 30 मिनट तक वो ब्रश करते थे, पहले दतून से और तमाम प्रकार। तो कारण ये है कि कत्थे के दाग छूटते नहीं हैं। दाग तो जीवन में कोई भी हो, जो लग जाता है वो नहीं छूटता, मगर अगर कोई छिपाना भी चाहे पान खाने वाला तो कत्थे का दाग नहीं छिपेगा। कत्था एक ऐसा है, इसको बचाकर रखना चाहिए। खून, रक्त, यही हालत है। अगर खून लग आ गया, आप क्या कितना रोकने की कोशिश करोगे? कभी कभी तो हम रुई लगा देते हैं, उसके बाद भी खून आया करता है। कभी कभी जांघ में चोट लग गई, कोई फोड़ा है, पैंट के ऊपर की कलम क्या हुआ, ये अगर सफ़ेद पैंट है, ये खून कैसे लगा हुआ है? ये खून का दाग कैसे है? श्रृंगार रास काल के कवियों ने, तमाम लोगों ने तो उन दागों को नाना नायक नायिका के प्रेम में नाना प्रकार के लिए, नायिका कहीं से नायिका का बलात्कार हो जाता है या अपहरण हो जाता है, वो घूम कर आती है, कई जगह रक्त के धब्बे हैं और वो कह देती है होली है, तो नायकों ने, खैर हमको उन छंदों में नहीं जाना है। तो दाग जो खून के हैं, खून के धब्बे भी छुटाए नहीं छूटते। कई बार जब हत्या वगैरह हो जाती है ना, देख तो जरा सा हाथ पोंछ डाल दिया, दीवार पे जरा सा हाथ लग गया तो खून का धब्बा लग गया, या खून सर चढ़कर बोलता है आज नहीं कल, लोग का 24 घंटे बाद कत्ल करने वाला उस स्थान पर जाता, नाना प्रकार की बातें। तो खून भी छिपाए नहीं छिपता। खांसी, कितना भी आप प्रयास कर लें, कभी कभी रात में खांसी, दिन में खांसी, रात में सोने नहीं देती, 4, 6, 10 लोग जान जाएंगे। कितने बार, एक बार मुंह में हाथ लगाओगे, 2 बार लगाओगे, अगर खांसी आ रही है तो लोग, अरे भाई साहब, विदेशों में तो पति और पत्नी के बीच में असंख्य केस तलाक के इस बात को लेकर के हैं कि पत्नी, रात में पति को खांसी आती है और पत्नी को नींद नहीं आती है। खैर, खून, खांसी भी नहीं छिप सकती, आप और चीज़ छिपा सकते हैं, हल्का फुल्का बुखार नहीं बताएंगे आप, मगर खांसी तो एक पल के लिए, आप बोल रहे हैं, माइक पर हैं, आप पढ़ रहे हैं, आप परीक्षा दे रहे हैं, आप किसी से बात कर रहे हैं और अचानक खांसी का आ जाना, ये बताए। खैर, खून, खांसी, खुशी, प्रसन्नता भी छिपाए नहीं छिपती। लोग कहे आजकल क्या बात, बहुत खुश हो, अरे बोले कैसे, कुछ नहीं, विशेष बात नहीं। कोई बात तो है, आपका चेहरा बता रहा है, आपकी आंखें बता रही हैं। जब हम खुश होते हैं, हर्ष में होते हैं, तो एक चेहरा कमल की भांति, गुलाब की भांति खिल जाता है। खुशी भी छिपाए नहीं छिपती। तमाम लोग जान जाते हैं कि काम बन गया। डॉक्टर जब निकलता है ऑपरेशन थिएटर से, तब भी चेहरे को देख कर, डॉक्टर साहब या चेहरा उतरा है, तो अलग पता लग जाता है। खैर, खून, खांसी, खुशी। साथियों, ध्यान रखिएगा, मैंने बताया था आपको, ये भाषा, पहले ले लेते हैं भाषा। रहीम ने, मैंने बताया, हिंदू मुसलमानों को एकता करने वाली जो उनकी एक बढ़िया भाषा थी, वो अलग थी, मगर उस समय की भाषाएं प्रचलित 2 थीं, एक अवधी और एक ब्रज भाषा। तो अवधी और ब्रज का मिश्रण उनका रहा है, मैं तो ये मानता हूँ। अवधी और ब्रज, आप एक कोई लिखें तब भी चल जाएगा। अवधी और ब्रज का मिश्रण है उनके दोहों में, पहली बात। दूसरी बात, दोहा छंद है, मैंने बता दिया आपको। अलंकार देखें, खैर, खून, खांसी, खुशी, कौन सा अलंकार हो गया? अनुप्रास। कहते हैं खैर, खून, खांसी, खुशी, बैर, बैर माने दुश्मनी, दुश्मनी भी छिपाए नहीं छपती। हम कितना भी प्रयास करना चाहें, दुश्मनी है, लोग कहते हैं क्या बात है, अरे घर में पति पत्नी 2 अगर झगड़ा कर चुके हैं, थोड़ी देर के लिए ऐसा ही कोई आ गया, हम जो आपस में बात करते हैं, लाख प्रयास कर, क्या बात है, आजकल कुछ खटपट चल रही है क्या आप लोगों की? दुश्मनी, और फिर दुश्मनी तो पता नहीं क्या क्या कर देती। हमारी वाणी से, हमारे व्यवहार से, हमारे आपस के बातचीत से अलग पता लग जाता है कि वो उनके दोस्त हैं या उनके दुश्मन हैं। देखते ना, अरे आजकल तो राजनीतिक पार्टियों में ही ये बैर जो है अलग दिखाई पड़ता है, कितना सड़क पर आकर फूटता है। तो बैर और प्रीति, सबसे बड़ी बात प्रेम। प्रेम छिपाया ना छिपे। कबीर कहते हैं, अरे जागट परगट होए, जो पे मुख बोलूं नहीं, नैन देते हैं रोए। भले ही हम न बोलें, आंखें बता देती हैं, आंखों का आंसू बता देते हैं कि हम उसको चाहते हैं, हम उसको प्रेम करते हैं। तो प्रेम और स्नेह, क्योंकि भले ही प्रेम को पंथ तक कराल वहाँ तलवार की धार पर धावनो है, लेकिन प्रेम भी छिपाए नहीं छिपता, किसी न किसी रूप में जागट परगट होए, किसी न किसी वास्ते प्रकट हो जाता है। और मदपान, नशा,
बहुत लोग नशा करने के बाद ऊपर से पान पराग खा लेते हैं, कुछ लोग यहाँ पर परफ्यूम आदि लगा लेते हैं, इत्र वगैरह लगा लेते हैं, कोशिश करते हैं छिप जाए, लेकिन ना। अरे भैया आपने पढ़ा था रत्नाकर पर ना, प्रेम मत छाके पग परत कहाँ के कहाँ। जब नशा कर लेते हैं लाख छुपाएं, हमारा एक शब्द बोलने वाले, हमारी श्वास से ही नशा खुल जाता है। नशा अपना भेद बता देता है कि आपने नशा किया है, आप नशे में हैं। तो ये 7 चीज़ें हुई, खैर खून खांसी खुशी और बैर प्रीति मदपान। रहीमन दाबे ना दबें, दाबने से ये दबती नहीं है। रहीम कहते हैं जानत सकल जहान। अरे जानत जान जाते हैं आपकी शकल से ही, यह संपूर्ण जहान संसार, पूरा संसार जान जाता है आपको देखते ही, आपकी शकल देखते ही, आपके हाव भाव देखते ही, आपके क्रियाकलाप देखते ही कि या तो आप खैर खून खांसी खुशी बैर प्रीति मदपान, इन 7 में कोई एक अगर है तो उसका भेद अपने आप खुल जाता है। एक और चीज़ देख लें आप जरा से, यहाँ स्वर मैत्री हमको दिखाई पड़ी अभी अभी इस लाइन में, त ना। ये देखें छोटा आ है, यहाँ पर कम से कम 3 बार कोई एक ही मात्रा मिल जाए। यहाँ अकारांत होता है ना तो यहाँ आ है। जैसे धोती फटी सी देखिए खांसी आ गई मुझे, धोती फटी सी लटी दुपट्टी, यहाँ पर भी धोती बड़ी की मात्रा आई, फटी सी लटी दुपट्टी इकारांत है ना, तो अंत में कई बार आ गया, इसलिए इसको कहते हैं स्वर मैत्री। स्वरों में मित्रता, स्वर मैत्री विद्यमान है। सरल दोहा है, एक अच्छा उपदेश है, सामान्य जीवन की चर्चा की गई है। रहीम का उपदेशात्मक और प्रेरणाप्रद इस दोहे को आपको यहीं पर समाप्त करते हुए मैं आज आपसे विदा लेता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार फिर लाइक करना न भूलें। धन्यवाद।